अरे भाग यार, घर से निकलने से पहले ध्यान ही नहीं दिया कि पेट्रोल खत्म होने वाला है यार। खत्म है, अब क्या करेंगे तुम? ध्यान क्यों नहीं देते? आजकल तुम्हारा ध्यान कहाँ रहता है ये बताओ। एक काम करो, गूगल पर अपने आसपास के पेट्रोल पंप सर्च करो। गूगल सर्च पेट्रोल पंप नियर मी। ओह शिट। हे गूगल सर्च जूस कॉर्नर नियर मी। अरे ये 2 मिनट के रास्ते पे दिखा रहा है। अगर आज गदगारी जी न होते तो हमारे साथ क्या होता हमें भी नहीं पता। क्या आपको पता है?